तो बना दिया। खेल चुके हैं, वहाँ भी तो ओपन किया है। अबू धाबी नाइट राइडर्स के लिए भी खेल चुके हैं। राहुल चोपड़ा, इनके पास भी कुछ हद तक अनुभव है। ये देखो ये देखो ये देखो किसी को अनुभव ये भी है ना कि टॉप क्वालिटी बॉलर्स के सामने जोरदार बल्लेबाजी करने को कई बार हम लोगों ने देखा है T20 में करते हुए, तो उससे आपको विश्वास जो है इस टीम के सामने भी काफी ऊपर रहेगा। अगर भी इस तरह के बल्लेबाज हैं, खेलते यूएई से है, पाकिस्तान से है, जूनियर क्रिकेट पाकिस्तान में खेले हुए हैं। मेरा मानना था जब इनको खेलते हुए देखा मैंने पिछले साल आए T20 में एमआई की तरफ से, तो इनकी जो एबिलिटी थी, साथ में निकोलस पूरन भी थे उस टीम में, बड़े दिग्गज खिलाड़ी जो दुनिया भर में खेलते हैं, लेकिन कहीं पे भी एक कदम पीछे नहीं थे, एक कदम आगे ही थे हमेशा। स्ट्रेंथ उनकी फास्ट बॉलिंग को थोड़ा वक्त लेते हैं। फिलहाल 45 मिनट